इस बदलते मौसम में सर्दी, जुकाम, खांसी, बदन दर्द, हर घर की यही समस्या। बच्चे बड़े सब परेशान। मार्केट वाले कफ सिरप कितने भी ले लो, आराम ही नहीं मिलता। तो आज आपके लिए लेकर आई हूँ जादुई असर वाला घर का होममेड कफ सिरप की रेसिपी। अच्छी बात, इस कफ सिरप का टेस्ट भी अच्छा होता है और इसे आप दो तरह से ले सकते हैं, सिरप की तरह भी, और मैं आपको इसकी कफ ड्रॉप गटागट भी बनाकर दिखाऊंगी। पूरा वीडियो वॉच करें, बहुत काम आएगा। होममेड कफ सिरप बनाने के लिए यहाँ पर सबसे पहले हम लेंगे वो दो चीजें जो है रामबाण। तो ये देखिए, ये मैंने लिया है अदरक और ये है कच्ची वाली हल्दी। आयुर्वेदा में और हमारे नानी दादी हमेशा से सर्दी, जुकाम, खांसी, पुरानी खांसी, जो चेस्ट पर भारीपन होता है, उस सब में हमेशा अदरक और हल्दी इन चीजों का यूज करते थे। उसके पीछे का रीजन ये है कि अदरक जो जमी हुई खांसी होती है उसको तोड़ता है और हल्दी एंटी इंफ्लेमेटरी का काम करती है, इन्फेक्शन को खत्म करती है। ये देखिए, इस तरह की ना कच्ची हल्दी आती है बाजार में, आपको इन दिनों खूब इजीली मिल जाएगी। ये जो कच्ची हल्दी है, इसकी जो तासीर होती है वो गर्म होती है, इसलिए आयुर्वेद वगैरह में इन चीजों को हमेशा से यूज किया जाता है दवाई बनाने में। अब आता है वो सीक्रेट स्टेप जिससे अदरक और हल्दी का जो फायदा है वो डबल बूस्टर का काम करेगा। तो यहाँ पर लो फ्लेम पर सबसे पहले लगाएंगे इस तरह की जाली जिसमें पापड़ वगैरह सेकते हैं ना, चाहे तो वो ले लीजिए या आप इस काम को तवे पर भी कर सकते हैं। छिलका वगैरह कुछ नहीं हटाना, बस इसी तरह से अदरक को लगा देंगे जाली के ऊपर और हल्दी को। इनको हमें लगभग 3 से 4 मिनट धीमी आंच पर सेकना है। यकीन मानिए, ये वो नुस्खा है जब बाजार की दवाई, डॉक्टर सब फेल हो जाते हैं ना, तब बस यही काम आएगा। बस ऐसे घुमा घुमा कर हल्दी को और अदरक को बढ़िया से भून लेंगे कि ज्यादा काले ना हो और एकदम बढ़िया इनमें खुशबू आ जाए। आप देख सकते हैं कि बिल्कुल बढ़िया भुनाई हो गई है, पूरा किचन महक रहा है। गैस को बंद करेंगे और इनको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। ठंडा हो जाने के बाद बस आपको देखिए इस तरह से इसका हल्का हल्का सा छिलका हटा लेना है, चाहे तो चाकू से ऐसे खुरच के सारा हटा दे। सर्दी, जुकाम, खांसी, जब ये सब चीजें होती है ना, तो मार्केट का कफ सिरप तो आराम ही नहीं देता। ये एक ऐसा कफ सिरप है ना कि पुराने से पुरानी कैसी भी खांसी हो, सर्दी, जुकाम हो, बच्चे बड़े सबके लिए एकदम फायदेमंद। खांसी, सर्दी, जुकाम तो दूर करेगा ही, साथ ही साथ ये इम्यूनिटी को भी बूस्ट करेगा। देखिए, सारा छिलका मैंने हटा दिया। इसको डालिए सिंपल नॉर्मल पानी में और बिल्कुल साफ कर लीजिए इस तरह से। अब बस अदरक और हल्दी के छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। जो बच्चे बड़े दवाइयों से भागते हैं ना, वो भी आपसे ये सिरप मांग मांग के पिएंगे क्योंकि इसका टेस्ट ही अपने आप में इतना बढ़िया होता है। अब आप लीजिए एक ग्राइंडिंग जार और ग्राइंडिंग जार में सारे टुकड़े डाल करके इसका हमें बनाना है एकदम फाइन पेस्ट। पहले बिना पानी डाल के पीसिए। अगर आपको जरूरत लगे तो यहाँ पर 2 से 3 चम्मच पानी ऐड कर दीजिएगा। बहुत ज्यादा पानी नहीं डालना है, वरना फिर सिरप बनाने में बहुत देर तक पकाना पड़ेगा। ये देखिए, इस तरह मैंने सिर्फ 2 चम्मच पानी डाला था, बिल्कुल बढ़िया फाइन पेस्ट तैयार हो गया है। परफेक्ट। अब आता है नंबर मेरी दादी के सेकंड सीक्रेट का। अब गैस पर चढ़ाएंगे एक पैन, यहाँ हम लेंगे 1 बड़ा चम्मच देसी घी। देसी घी जो दवाई हम तैयार कर रहे हैं उसको बॉडी में एब्जॉर्ब कराने में हेल्प करता है। पुराने वैद्य वगैरह हमेशा देसी घी से ही सारी दवाइयाँ देते थे। और घी के मेल्ट होते ही यहाँ पर जो भी हमने तैयार किया था ना पेस्ट हल्दी और अदरक का, वो सारा यहीं डाल देंगे। ये देखिए कलर कितना प्यारा आया है। अच्छी तरीके से 2 मिनट धीमी आंच पर अदरक हल्दी को भूनेंगे, जिससे जो इसमें कच्चापन होगा वो भी निकल जाएगा और एकदम बढ़िया टेस्ट आएगा। लगातार चलाते जाएं। अभी बदलते मौसम में जैसे कि ठंड से गर्मी आ रही है, सबसे ज्यादा बीमारियां होती है, स्पेशली सर्दी, जुकाम, खांसी, सर दर्द, बदन दर्द। इन सब में ये जो देसी हम कफ सिरप बना रहे हैं बेहद फायदा करेगा। और वो जो बच्चों को दिक्कत होती है कि सर्दी जुकाम के साथ साथ नाक भी बंद हो गई है, सर में भी दर्द हो रहा है, उस सब में भी बेहद राहत देगा। और ये देखिए बिल्कुल बढ़िया से मैंने 2 मिनट अच्छे से हल्दी और अदरक को भून लिया है। इसके बाद यहाँ हम इसमें डालेंगे तीसरी सीक्रेट चीज, अब वो है गुड़ यानी जैगरी। हम सभी जानते हैं कि गुड़ बेहद फायदेमंद होता है, स्पेशली इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। और गुड़ में ढेर सारा आयरन, मिनरल और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, बॉडी के इन्फेक्शन से लड़ने की पावर को ये बढ़ाता है। यहाँ जो मैंने गुड़ की मात्रा ली है लगभग 250 ग्राम लिए और साथ ही इसमें डालेंगे 1/4 कप पानी, मतलब 4 से 5 बड़ा चम्मच पानी डाल दीजिए, वरना जो सिरप है वो बहुत जमा जमा हो जाएगा। थोड़ा पानी डाल देंगे, एकदम फ्लोइंग और जो वो हनी कंसिस्टेंसी होती है सिरप की, बिल्कुल बाजार जैसी आएगी। सबसे अच्छी बात इस देसी कफ सिरप की पता है क्या है? इसका अपना कोई साइड इफेक्ट नहीं है। बाजार से जो सिरप वगैरह इतने महंगे महंगे हम लाते हैं, उनसे एक तो 15 दिन तक हो जाते हैं, आराम ही नहीं मिलता, साथ ही महंगे भी होते हैं और उन्हें पीने के बाद नींद आती है और फायदा बिल्कुल 0। तो जब तक ये पक रहा है फ्लेम को बिल्कुल लो कर दीजिए। देखते हैं चौथा सीक्रेट। एक लीजिए इस तरह का खलबत्ता, यहाँ पर इसमें सबसे पहले मैं ले रही हूँ थोड़ी सी लौंग। 5-6 लौंग ले लीजिए। 1 छोटी चम्मच के करीब साबुत काली मिर्च डालेंगे, साथ में लेंगे 2 टुकड़े दालचीनी के, बिल्कुल इस तरह, 2-3 इलायची और यहीं पर डालेंगे 1 छोटी चम्मच अजवाइन। ये सारी चीजें वो हैं जो बेहद फायदा करती हैं आयुर्वेद के हिसाब से और बॉडी में हीट देती हैं, जिसकी वजह से जो सर्दी जुकाम जम जाते हैं और खांसी बनती है वो टूटती है। और नेक्स्ट चीज डालेंगे तुलसी, जो कि ढेरों फायदों का खजाना है। तुलसी के बारे में तो क्या कहना, हम सभी जानते हैं, रामबाण होती है ये।
सब चीजों को बिल्कुल बढ़िया से पीस कर इस तरह से इसका दरदरा सा पाउडर तैयार करेंगे। तुलसी डालिए ना तो देखिए इस तरह का ये आपको बंधा बंधा दिखेगा। अच्छे से कूट ले, चाहे तो मिक्सी में बढ़िया से पीस भी सकते हैं। ये देखिए इस तरह से इसका पाउडर तैयार कर लेंगे। चलिए यहाँ देख सकते हैं अब बिल्कुल बढ़िया से गुड़ मेल्ट हो गया है। कंसिस्टेंसी भी पहले से थिक लग रही है। ये देखिए हल्की हल्की शाइन भी आ रही है। तो बस इसी स्टेज पर ये जो मैजिकल मसाला हमने तैयार किया सारा यहीं डाल देंगे और बढ़िया से मिक्स करके इसको 2-3 मिनट और पकाएंगे। सिर्फ इतना कि इसमें वो सिरप वाली कंसिस्टेंसी आ जाए। बहुत आसान है इसको बनाना। एक बार आप इसको बनाकर रख लीजिए और इसको आप लगभग 1 महीने तक चला सकते हैं। ये बिल्कुल खराब नहीं होगा। और ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट शाइनी कंसिस्टेंसी आ गई है। और मैं आपको चम्मच के पीछे से दिखाती हूँ, है ना कोटिंग कंसिस्टेंसी, लग रहा है ना शहद जैसा। इससे ज्यादा इसको बिल्कुल भी गाढ़ा नहीं करेंगे क्योंकि ठंडा हो जाने के बाद ये भी और थिक हो जाएगा। मैं इसको छान नहीं रही हूँ, मेरे यहाँ सब इसको इसी तरह लाइक करते हैं। ठंडा हो जाने के बाद आप इसको छान भी सकते। अच्छा ये तो मैं आपको सिरप बता रही हूँ, इसी सिरप से आप कफ सिरप वाली गटागट कैसे बनाए वो भी मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगी। सिरप हो गया है हमारा बिल्कुल बढ़िया से ठंडा। अब आप लीजिए इस तरह का एक एयर टाइट जार, कांच का जार ले लीजिए, बढ़िया से धो करके धूप दिखा करके सुखा लीजिए। सूखे जार में धीरे धीरे सारा सिरप हम ठंडा हो जाने के बाद भर लेंगे। आपको इस तरह लेना है कि जब सर्दी जुकाम खांसी हो बस आप 1 बड़ा चम्मच लीजिए हल्के गर्म पानी से। और जो छोटे बच्चे हैं उनको आप इसको 1 छोटी चम्मच दे सकते हैं। 5 साल से छोटा बच्चा है तो सिर्फ आधा छोटी चम्मच दीजिए और 3 साल से छोटा बच्चा है तो उसको डॉक्टर की रिकमेंडेशन पर ही दें। प्रेग्नेंट वुमेन, डायबिटिक्स, आप डॉक्टर की सलाह के बगैर इसे ना लें। इस तरह बना करके आप इसको फ्रिज में पूरा 1 महीने रख सकते हैं। ये बिल्कुल खराब नहीं होगा। तो सिरप तो हमारा तैयार हो गया है। फटाफट देखते हैं कि कफ ड्रॉप गटागट इससे कैसे बनाए। तो यहाँ देखिए मैंने थोड़े से सिरप को बिल्कुल बढ़िया से पकाकर गाढ़ा कर लिया था और इसको ठंडा हो जाने के बाद देखिए इस तरह की ये ना इसकी आप टॉफी बना सकते हैं जिसे गटागट भी बोलते हैं। तो सर्दी जुकाम में बेहद फायदा करेगी। तो जो सिरप ना पीना चाहे तो बस ऐसे छोटी छोटी बॉल बनाइए टॉफी की तरह से। वो आंवले की गटागट आते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही ऐसे गोल बना करके इसको बूरे में या फिर जो कैस्टर शुगर होती है या चीनी में इस तरह कोट कर दीजिए। कफ सिरप वाली गटागट हजारों फायदे से भरपूर है। मतलब एक खाएंगे ना लगातार बंद करेगा, 2-3 खा जाओ, लेकिन ज्यादा नहीं खानी। एक दिन में आप इसको 1 से 2 ही लें। तो इस बदलते मौसम में पहले ही अलर्ट हो जाइए, घर में बनाइए देसी कफ सिरप और ये वाली गटागट और फिर देखिए जादुई असर। मेरी